All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it. The motion is adopted and consequently the bill is passed. Item number 18, Mr. Murtaza Javed Abbasi, Minister for Parliamentary Affairs. एक मिनट, Madam Hina Rabbani Khar to move item number 18. Mr. Speaker, sir, I wish to move that the bill to establish National Anti-Money Laundering and Counter Financing of Terrorism Authority in Pakistan, the National Anti-Money Laundering and Counter Financing of Terrorism Authority Bill 2023 as introduced in the National Assembly be taken into consideration at once. No, I put the motion as moved to the House. आपको बात करना चाह रही हैं? जी हिना रबानी खर साहब। क्योंकि आमतौर पे ये तासुर थोड़ा बहुत ऑब्वियसली आ रहा है कि हर किस्म के बिल्स, तो मैं इस बिल को थोड़ा सा एक्सप्लेन जरूर करना चाहूँगी क्योंकि इसकी जी बहुत सख्त अहमियत भी है और इससे पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा और क्या चीज़ हम इंस्टीट्यूशनलाइज करने जा रहे हैं उसका मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगी। जैसा कि ये बिल का टाइटल है जी, द बिल इज़ कॉल्ड द नेशनल एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एंड काउंटर फाइनेंसिंग ऑफ टेररिज्म अथॉरिटी इन पाकिस्तान। मिस्टर स्पीकर सर, आपको पता है कि 3 मुख्तलिफ रीनाज हैं जहाँ पे पाकिस्तान को काफ़ी मुश्किल आए इसमें, और हर मुल्क को आजकल मुश्किल आती है बिकॉज इसका पूरा एक फ्रेमवर्क पूरी दुनिया में एक आर्किटेक्चर, फाइनेंशियल आर्किटेक्चर बन चुका है जिसमें एंटी मनी लॉन्ड्रिंग आता है, काउंटरिंग और फाइनेंसिंग ऑफ टेररिज्म आता है और टारगेटेड फाइनेंशियल सैंक्शंस आता है। हमारे पास FMU अलहदा है, नेक्टा अलहदा है, बाकी चीज़ें अलहदा हैं। ये जो बिल है इसका मतलब इसका पर्पस ये है कि जो हम फैटिफ में ग्रे लिस्ट में हुए और जितनी भी पाकिस्तान को इन चीज़ों के बारे में एहतियात करना पड़ता है, बेशक वो फाइनेंशियल सर्विसेज में काउंटरिंग ऑफ टेररिज्म हो, बेशक वो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग हो, उन सब को हम एक अथॉरिटी के नीचे ले सकें क्योंकि इसका काम सिर्फ फेडरल लेवल पे नहीं होता, इसका प्रोविंशियल लेवल में, डिविजन्स में, हर जगह काम होता है और फेडरल लेवल में भी बहुत सारी एजेंसीज, बहुत सारी डिविजन्स, बहुत सारी मिनिस्ट्रीज सारी मुंसलिक होती हैं। इसलिए मिस्टर स्पीकर, जस्ट फॉर 2 minutes आई वुड जस्ट लाइक टू रीड आउट टू यू कि इसकी कॉम्पोजिशन ऑफ अथॉरिटी हमने ये सब कुछ देखते हुए क्या रेकमेंड की है और उसमें ये भी रेकमेंड किया कि कोई भी बंदा अपने बजाय किसी और को नहीं भेज सकेगा। सो द चेयरमैन विल बी अपॉइंटेड बाय द प्राइम मिनिस्टर एंड उसके बाद इसमें सेक्रेटरी फाइनेंस डिवीजन, सेक्रेटरी फॉरेन अफेयर्स, सेक्रेटरी इंटीरियर डिवीजन, गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, चेयरमैन सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान, चेयरमैन नैब, DG FIA, DG एंटी नारकोटिक्स फोर्स, चेयरमैन FBR, DG फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट जो कि ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है, नेशनल कोऑर्डिनेटर नेशनल काउंटर टेररिज्म अथॉरिटी नेक्टा। सो जो एजेंसीज ऑलरेडी एग्जिस्ट करती हैं उनको भी हमने इनका मेंबर रखा है। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली मिस्टर स्पीकर, ये वी आर वेरी थैंकफुल टू द CCLC जिसने ये पॉइंट आउट किया कि चीफ सेक्रेटरीज ऑफ द प्रोविंसेस आर ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज मच ऑफ दिस इम्प्लीमेंटेशन इज गोइंग टू हैपन एट द प्रोविंशियल लेवल। और क्योंकि मैं फैटिफ की कोई कमेटी की चेयरपर्सन रह चुकी हूँ, हमें पता है कि हमें हर सूबे के साथ अलहदा मैसिव डायलॉग्स करने पड़ते थे। सो दिस इज इंशाल्लाह अ गुड बिल and if it is enforced and properly implemented, that inshallah it will make sure that Pakistan never sees the grey list again. Thank you. Now I put the motion as moved to the House. All those in favor of motion may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it and consequently the motion is adopted. Clause by clause reading. Clause 2 to 23. The question is that clauses 2 to 23 does stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it and consequently clauses 2 to 23 stands part of the bill. Clause 1 preamble and short title. The question is that clause 1 preamble and title do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it and consequently clause 1 preamble and title stands part of the bill. Item number 19, Mutma Hina Rabbani Khar to move item number 19. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sir, I beg to move that the bill to establish National Anti-Money Laundering and Counter Financing of Terrorism Authority in Pakistan, the National Anti-Money Laundering and Counter Financing of Terrorism Authority Bill 2023 be passed. Now I put the motion as moved to the House. All